नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रही हैं बोल स्काई। चेहरे को सुंदर बनाने में बाकी नए नक्श की तरह गालों की भी अहम भूमिका होती है। भरे भरे गाल हर लड़की की खूबसूरती पर चार चांद लगा देते हैं। अगर गाल पिचके हुए होते हैं तो जितना भी मेकअप कर लिया जाए खूबसूरती फीकी ही लगती है। इसके अलावा गालों के पिचकने पर इंसान कमजोर और बीमार दिखने लगता है। गालों के पिचकने का कारण पोषण में कमी या फिर पूरी नींद ना लेना और धूम्रपान करना आदि हो सकता है। अगर आपके गाल भी पिचके हुए हैं तो आज हम आपको ऐसे घरेलू उपाय बताएंगे जिसको करने के बाद आपके गाल दोबारा गोल मटोल हो जाएंगे। अगर आप पतले हैं तो डाइट में ज्यादा कैलोरी वाली चीजों को शामिल करें, जैसे केला, अंडे और आलू। इससे आपका वजन बढ़ने के साथ गाल भी मोटे गोल मटोल हो जाएंगे। दिन में कम से कम 8 ग्लास पानी पिएं और 8 घंटे की अच्छी नींद लेने से स्ट्रेस गायब होती है और गाल पर इसका इफेक्ट दिखने लगता है। चेहरे को आकर्षक बनाने के लिए मेथी का दाना बहुत अच्छी भूमिका अदा करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन होते हैं जो त्वचा की झुर्रियां और लटकती त्वचा से निजात दिलाते हैं। इसे रात में भिगोकर रख दें और पेस्ट बनाकर गालों पर लगा लें। सूखने के बाद धो लें। पिचके गाल की समस्या को दूर करने के लिए गुलाब जल और ग्लिसरीन को आपस में मिलाकर मिश्रण बना लें। अब इस मिश्रण से रोजाना अपने गालों की मसाज करें। जैतून का तेल त्वचा के लिए अत्यंत लाभकारी है। आज खाने के लिए भी जैतून तेल का प्रयोग किया जाने लगा है। इसकी मालिश गालों को प्राकृतिक रूप से गोल मटोल बनाता है। रोज एक चम्मच जैतून तेल का जरूर प्रयोग करें। गालों को आकर्षित बनाने के लिए आप रोजाना किसी अच्छे तेल जैसे बादाम व सरसों के तेल की मालिश कर सकते हैं। इन तेलों की मदद से कम से कम 5 मिनट तक गालों की मालिश करें। सेब के पेस्ट को रोज सुबह आप अपने गालों व चेहरे पर लगा सकते हैं। 20 मिनट बाद इसे पानी से साफ कर लें। सेब के पेस्ट से आपकी त्वचा पर अलग ही निखार आ जाएगा, साथ ही आपके गाल भी गोल मटोल हो जाएंगे। तो इस तरह इन आसान से उपायों को अपनाकर आप अपने गालों को गोल मटोल बना सकते हैं। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। लाइफस्टाइल से जुड़ी और अपडेट्स के लिए देखते रहिए बोल स्काई।